हेलो दोस्तों, आज मैं अपना ये टूटा हुआ गमला रिपेयर करूँगी, वो भी मात्र 20 रुपए में एक जादू की डिब्बी से। जी हाँ, वो है ये एम-सील। और इसमें देखिए इस तरह के 2 पैकेट निकलते हैं, दोनों को आपस में मिक्स करके लगाना होता है। जितनी ज़रूरत है आप उतना ले लीजिए और बाकी का हिस्सा ख़राब नहीं होता। जब तक आप इसे आपस में मिक्स नहीं करेंगे ख़राब नहीं होगा। इसे रख लेते हैं और इसको इतना मिक्स करना है जिससे कि दोनों का कलर सेम हो जाए। उसके बाद गमले को अच्छे से बैठा करके इस पे अप्लाई कर देना है। दोनों साइड से मैं इसे लगाऊंगी और उसके बाद 7 से 8 घंटे तक इसे ऐसे ही छोड़ देना है। आप देखेंगे कि ये काफ़ी मजबूत हो जाता है, पहले से भी ज़्यादा मजबूती इसमें आ जाती है। ऐसे मैंने अपने कई गमले रिपेयर कर रखे हैं और वो आसानी से चल रहे हैं। बस इसमें कलर कीजिए और फिर उसके बाद इसे आप ऑर्डिनरी जैसे गमले यूज़ करते हैं वैसे यूज़ कीजिए। तो कैसी लगी आपको इन्फॉर्मेशन? अगर इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सपोर्ट कीजिए। थैंक यू सो मच।